हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने जा रही हूँ बच्चों में पसली चलने की होम्योपैथिक मेडिसिन। आपने सुना होगा छोटे बच्चों में अधिकतर ये परेशानी होने लग जाती है। अंदर से घर घर की आवाज आती है और बच्चा जो है बिल्कुल लगता है कि अब उसमें जान नहीं है, इतनी ज्यादा उसको परेशानी होने लग जाती है। तो जो होम्योपैथिक मेडिसिन मैं आपको बताने जा रही हूँ, इसकी आप 2-2 बूंद दिन में 4 बार बच्चे को दें। अगर ज्यादा परेशानी है तो हर 2 घंटे पर रिपीट भी कर सकते हैं। तो इसका नाम है एंटीमोनियम टार्टेरिकम। एंटीमोनियम टार्टेरिकम को 2-2 बूंद आप यूज कर सकते हैं। बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है। तो यदि यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसको लाइक जरूर करें। साथ ही साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। थैंक यू।